और अब हम जिसको बुलाने जा रहे हैं वो है हरफन मौला। वो हिंदी लिखती हैं, वो उर्दू पढ़ती हैं, वो कहानी सुनाती है, वो कहानी बनाती है, वो इतिहास लिखती है, वो इतिहास पढ़ती है। तो हम जिसको बुलाना चाहते हैं ज़ोरदार तालियों के साथ अपराजिता जी को, तालियां अपनी नहीं। प्रणाम, अस्सलाम वालेकुम। तो कुछ ऐसा है, काश मेरे सारे ख्वाब सच्चे होते, काश मेरे सारे ख्वाब सच्चे होते, यकीनन तब दुनिया में सारे लोग अच्छे होते। क्योंकि ये मैंने सिर्फ लिखा है, दोबारा इसको पढ़ा नहीं है, तो मैं कुछ गलती हो जाए तो माफ़ करिएगा, ठीक है। फिर से मैंने अपनी कविता को कोई नाम नहीं दिया। मेरी आवाज़ आ रही है? ठीक है, बहुत दूर तक जाएगी। ये कौन सा संघर्ष है, ये कौन सा संघर्ष है, ये कैसा आक्रोश है, ये कौन सा संघर्ष है, ये कैसा आक्रोश है, ये क्या है जो चल रहा, ये क्या है जो चल रहा, क्यों मानव नरभक्षी सा पल रहा। हम कैसी दुनिया बनाएंगे, हम कैसी दुनिया बनाएंगे, क्या आने वाली पीढ़ी को सिखाएंगे, हम कैसी दुनिया बनाएंगे, क्या आने वाली पीढ़ी को सिखाएंगे। सवालों का घर मन में बन रहा, सवालों का ये घर मेरे मन में बन रहा, क्यों मानव नरभक्षी सा पल रहा। ये रंग और भाषा का भेद क्यों, ये रंग और भाषा का भेद क्यों, ये जाति धर्म पे विवाद क्यों। मैं नर हूँ या नारी हूँ, मैं नर हुई या नारी हूँ, इस पे तुमको है अपवाद क्यों। मुझे सर अपना छुपाना है, मुझे सर अपना छुपाना है, या रूप सुंदर अपना दुनिया को दिखाना है। मुझे सर अपना छुपाना है, या रूप सुंदर अपना दुनिया को दिखाना है। ये मेरे निर्णय नहीं क्यों, ये मेरे खुद के अपने निर्णय नहीं क्यों, इस पे लगे प्रश्न चिन्ह क्यों। क्यों धर्म के नाम पे लोग बंट रहे, क्यों धर्म के नाम पे लोग बंट रहे, क्यों लोग देश के पार से आके हमें धस रहे। क्यों धर्म के नाम पे लोग बंट रहे, क्यों लोग देश के पार से आके हमें धस रहे। क्यों खुद अपनों पे विश्वास नहीं, क्यों खुद अपनों पे विश्वास नहीं, क्यों अब खुद से हमें कोई आस नहीं। उन चंद पलों में ठिठोली हम हर नेता की करते हैं, कुछ चंद पलों में ठिठोली हम हर नेता की करते हैं, मगर खुद राजनीति के दल से, मगर खुद राजनीति के दल से बच बच के चलते हैं। भूल गए आज़ादी के न जाने कितनी लड़ाइयाँ, भूल गए आज़ादी के न जाने कितनी लड़ाइयाँ, वो जलियांवाला बाग और 1857 विद्रोह में मची तबाहियाँ। भूल गए आज़ादी के न जाने कितनी लड़ाइयाँ, वो जलियांवाला बाग और 1857 विद्रोह में मची तबाहियाँ। बस इतना जान लो राम राज लौट के तभी आएगा, अरे इतना तभी जान लो कि राम राज लौट के तभी आएगा, जब एक भाई दूसरे भाई से हाथ मिलाएगा, जब हर वर्ण का, जब हर वर्ण का, हर संघ का, जाति का, धर्म का सम्मान लौट के आएगा। वरना भारत माँ अपने ही बालकों में बंट जाएगी, वरना भारत माँ अपने ही बालकों में बंट जाएगी। इसीलिए सवाल मन में मेरे बार बार उठ रहा, ये कौन सा संघर्ष है, ये कैसा आक्रोश है, ये क्या है जो चल रहा, क्यों भला मानव नरभक्षी सा पल रहा। जाता नहीं जब प्यार होता है एक्चुअली, तो इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल मोमेंट, इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल थिंग विच हैपन्स टू अ ह्यूमन रियलाइजेशन, टू बी ऑनेस्ट। तो जब हम प्यार को बहुत सामने से देखते हैं और अगर वो प्यार बहुत दिल तक उतर जाए और आत्मा में बस जाए तो वो बहुत दूर तक चलता है, और अगर बस दिल तक जाए और आत्मा तक ना पहुँचे तो फिर वो निकल लेता है, ठीक है। तो जब वो निकल जाता है तो ब्रेकअप वाला एक फेज़ आता है, जब लोग बन जाते हैं, कुछ बनते हैं शायर, कुछ बनते हैं कवि, कुछ बनते हैं कुछ और, मगर कुछ IAS भी बनते हैं, कुछ IAS, कोई IPS भी बन जाता है। उसके बाद वाला एक फेज़ होता है जब तुम अपने आप को समझाते हो कि नहीं भैया हो गया, अब हो लिया, अब अपने को देखते हैं। तो जब अपने को देखने की बात आती है तो तब मैंने कुछ लिखा था। कभी कभी तन्हा शाम आ जाती है,
कभी कभी तन्हा शाम आ जाती है, कभी कभी तुम्हारी यादों में आंखें नम हो जाती हैं। कभी कभी तन्हा शाम आ जाती है, कभी कभी तुम्हारी यादों में आंखें नम हो जाती है। कभी कभी तुम संग बिताई शाम हर दिन से परे कर जाती है। कभी कभी तुम संग बिताई शाम हर दिन से परे कर जाती है। कभी कभी तुम याद आते हो और मेरा दिल भर आता है। यूँ तो हर आशिक शायरी करता है, जो कि सच है। यूँ तो हर आशिक शायरी करता है, पर क्या बताएं, तुम्हें सोचते हैं और हमारी कलम लिख जाती है। यादों की किताबों के पन्ने पलटते हैं। सोचा चलो आज यादों की किताबों के पन्ने पलटते हैं, आज तुम भी कुछ कहते हैं। ये तो जानते हैं तुम कभी नहीं आओगे, वैसे अभी ज़रूरत नहीं है तो इट्स ओके। ये तो जानते हैं कि तुम अभी कभी नहीं आओगे, ये भी जानते हैं तुम मेरा साथ ना निभाओगे। ये तो जानते हैं कि तुम लौट के कभी नहीं आओगे, ये भी जानते हैं कि तुम साथ ना निभाओगे। वादा नहीं कर सकते कि तुम बिन कहीं और नहीं जाएंगे। अब कोई कंपल्शन थोड़ी है, ठीक है, ज़िंदगी मेरी है, मेरे नियम, ठीक है। वादा नहीं कर सकते कि तुम बिन कहीं और नहीं जाएंगे, या फिर यहीं और बस यहीं ठहर जाएंगे। पर हाँ, एक वादा अगर कर सकते हैं तो ज़रूर करेंगे। पर हाँ, एक वादा अगर कर सकते हैं तो ज़रूर करेंगे। वक्त की नज़ाकत चाहे कुछ भी हो, वक्त की नज़ाकत चाहे कुछ भी हो, हमने तुम्हारा साथ निभाया था और हमेशा निभाएंगे। मुझे हमेशा से पता है कि इस दुनिया में माँ बाप ये दो नाम बड़े अनूठे, माँ बाप ये दो नाम बड़े अनूठे, सारा जग भले ही रूठे। माँ बाप ये दो नाम बड़े अनूठे, सारा जग भले ही रूठे। मेरे सपनों को अपना बनाने में, मेरे सपनों को अपना बनाने में ना तो मेरे माँ बाप कभी टूटे, ना ही कभी छूटे। That one day when he told me he no longer loved me, that one day when he told me he no longer loved me, I swear like many others of you, I swear like many others of you, I was very angry, tormented in a way that my heart was sinking. My own face frightened me. I was scared to unimaginable level of it. I was rigorously questioning myself. So many thoughts started swirling around my mind, so many questions I was hovering around, so many answers I was pondering upon. I was completely clueless. I was completely clueless. I wanted to ask him, when has this happened? Dude, when has this happened? When did you throw me out of your bloody heart? When did you decide to leave me all over again? Which place, which city, which corner, at what time? Why you lied straight looking into my eyes, and how? And I swear, all of this completely drained me. All of this completely drained me, but here is the twist. I'm here in front of all of you today. I'm here in front of all of you today because when he told me that he no longer loved me, the only thing I could say is, fuck that shit, dude. Thank you. मुझे याद आया, वो शाम की तरह ढलता है, वो शाम की तरह ढलता है और चांद की तरह चमकता है। वो शाम की तरह ढलता है और चांद की तरह चमकता है। सच बताऊं वो मेरा प्यार है, सच बताऊं वो मेरा प्यार है, जो सीधा आंखों से दिल में उतरता है। तेरी बेकरारी को बेकरार कर दूं, तेरी बेकरारी को बेकरार कर दूं, ऐसा कोई दर्द ऐ मेरी हसीना मैं बन जाऊं। तेरी बेकरारी को बेकरार कर दूं, ऐसा कोई दर्द ऐ मेरी हसीना मैं बन जाऊं। जहाँ तेरी नम पलकें झुके, जहाँ तेरी नम पलकें झुके और दुआओं में तेरे हाथ उठे, काश मैं ऐसा कोई मदीना हो पाऊं। और किसी का रूठना तो किसी का मनाना लगा ही रहेगा, किसी का रूठना तो किसी का मनाना लगा ही रहेगा। मौसमों का यूं आना और जाना तो लगा ही रहेगा, किसी का रूठना तो किसी का मनाना लगा ही रहेगा। मौसमों का यूं आना और जाना तो लगा ही रहेगा। अपने दिल में एक घर बना लीजिए छोटा सा, अपने दिल में एक घर बना लीजिए छोटा सा, क्योंकि किसी का आना और किसी का जाना तो लगा ही रहेगा। रास्ते में भीड़ में एक अजनबी पागल से टकराई,
रास्ते की भीड़ में एक अजनबी पागल से टकराई, मुझे देख के हंस दिया और फिर बड़बड़ाने लगा। अचानक से ज़ोर ज़ोर से गाने लगा, मानो जैसे खुद को समझाने लगा। सड़कों पे आते जाते लोग उसके हाथ कुछ ना कुछ थमा जाते थे। कोई फटा बैग, पुराने जूते, कोई थोड़े से पैसे दे जाते थे। एक छोटे बच्चे ने आधी फ्रूटी पकड़ा दी। पागल ने झपक के पकड़ भी ली और फिर छुपा के पीने लगा, सारी दुनिया से बचाने लगा। मानो जैसे 100 जन्मों की मीठी सी प्यास बुझाने लगा। फिर छोटे बच्चे को देखकर वो खूब हंसा। दोनों एक दूसरे को देखकर मुस्कुरा रहे थे, मानो जैसे एक दूसरे की मन की भाषा समझ पा रहे थे। उस बच्चे के जाने के बाद वो फिर मायूस हो गया, मानो जैसे खुद से ही रूठ सा गया। पर वो फिर अपने आप में बुदबुदाने लगा, जोर जोर से गाने लगा, मानो जैसे खुद को समझाने लगा। अपने आप को फिर से आज मनाने लगा। और मैं दूर से उसे न जाने कब से ताक रही थी। शायद अपने आप को उसकी मासूमियत से नाप रही थी। पहली बार किसी अनजान के बारे में इतना सोच रही थी। उसकी बेबसी पे दुखी भी थी, उसके बेखौफपन के लिए खुश भी थी। कितनी बड़ी हुई है ये दुनिया और कितनी बड़ी है ये दुनिया, कितना बड़ा है ये संसार, फिर भी वो पागल अपनी ही दुनिया में मस्त था। रास्ते में भीड़ में एक अजनबी पागल से टकराई, मुझे देख के हंस दिया और फिर बड़बड़ाने लगा। अचानक से जोर जोर से चिल्लाने लगा, मानो जैसे खुद को समझाने लगा।